सलाम मेरा नाम दाऊद है मैं कोरिया से हूँ मैं बचपन से सिखाया गया था कि अगर मेहनत से ज़िंदगी गुजारूँ और खुदा के कलम पर ईमान लाऊं, तो बरगद पाएगा इसलिए मैं स्कूल में मेहनत से तालीम हासिल की स्कूल के बाद अकादमी जाकर पढ़ता था और ना झूठ ना बुरी बातें अच्छा ज़िंदगी गुजारने के लिए कोशिश किया जब उन्नीस हो गया मैं यूनिवर्सिटी जाने के लिए पढ़ रहा था मैंने बहुत मेहनत से पढ़ा और सोचा कि अगर मैं इतना पढ़ता तो अच्छी यूनिवर्सिटी जाने का लायक है मगर मैंने जितनी यूनिवर्सिटी में दरख्वास्त किया उनमें से कब्ल्य नहीं किया और मैं एक यूनिवर्सिटी में दाखिल हुआ जिसका नाम नहीं पता खुदा की तरह से नाराज हो गया मैं बेशक कालम पर ईमान रखा हर हफ्ते इबादत ना छुड़ा मैंने से पढ़ा मैं घर से पांच घंटे की दूर पर यूनिवर्सिटी जाने वाला हूँ पूछा कि यही खुदा की तरफ से कोई नीमत है और आर्मी में जाना पड़ा कोरिया में जंग कभी खत्म नहीं होती अगर कोरिया आदमी हो तो बीस साल के बाद उनको फौजी में जाना पड़ता है मुझे फौजी में जाना पड़ता है मगर फौज से बहुत सी तो चाहता था फौज में भर्ती होने के सिर्फ एंग माह बाद मेरी तंग को जख्मी हो गया रोजमर्रा की जिंदगी गुजारना भी नामुमकिन था मैं दरअसल के दौरान दूसरों को तकलीफ देने के अलावा कुछ नहीं कर सकता था मैं मुक्तालिफ लोगों को मिलकर दोस्त बनना चाहता था बहुत ही तजुर्बा हासिल करना चाहता था मगर मुझे अकेले वक्त गुजरने के बाद फौज से फारिग कर दिया क्योंकि मेरे पास बात करने वाला कोई नहीं था मैं खुदा के तरफ से बहुत नाराज हुआ क्योंकि मैं खुदा के कलम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की कोशिश किया मुझे उन लोगों से ज़्यादा मुश्किल ज़िंदगी गुजारने से नफरत थी जो खुदा पर ईमान नहीं रखते। फौज से फ़ारिग करके पाकिस्तान में घूमने के लिए गया कित हंजा वगैरह का सफ़र किया और पहाड़ पानी और बहुत से फल देखा और बहुत से पाकिस्तानी के साथ मुलाकात हुई जब मैं किर्गिज वापस बस में सवार हो रहा था तो मैं खिड़की से बाहर देख रहा था तब खुदा ने मुझे कहा यहाँ पारों में लेने वालों की कहानियाँ सुनते हुए हम दर्दी हासिल करने का वजह ये थी कि तुम्हारी ज़िंदगी में मुश्किल थी यीशु हमारे जिंदगियों को समझने की वजह यह है कि वो एक कामिल इंसान के तौर पर आया है और हमारी कमजोरियों को समझ सकता है मैं ये सुनकर हैरान हो गया मुकदास इंजी में ऐसा लिखा गया है कि लोने वालों के साथ लोना अगर लोने वालों के साथ लोना चाहता तो उनकी मुश्किल को समझने के काबिल होना चाहिए जब मैंने पीछे मुड़कर देखता हूँ मुझे लगता है कि मेरी मुश्किल ज़िंदगी ने मुझे आसपास के लोगों और दुनिया में तकलीफ लोगों के दौर को हम दर्द करने की मदद किया खुदा का बरकत यह नहीं मैं अच्छा खाता हूँ अच्छा जीता हूँ थोड़ा में अब्राम यूसुफ दाऊद की तरह मैं अच्छी ज़िंदगी गुजारना नहीं मेरे जरिए मेरी फारोसी अच्छी ज़िंदगी गुजारेंगे दूसरों को तसली देते वक्त मेरे जरिए से दोबारा चालेंगे के खुदा को यह हकीकी बरगत होता है मुझे उम्मीद है आप लोगों की ज़िंदगी भी ऐसी ज़िंदगी गुजार